सारे ना राम राम सारे भाई भाई ने सारे ने राम राम है राम राम मोदी जी राम राम भाई सारे छोटे बड़े ना भाई सब ना राम राम तो मेरे काकी ताई ना बहन भाई ना भाई छोटे बड़े ना भाई सब ना राम राम बाद बना रही भाई मैं तोरी तो तोरी की सब्जी बनाऊं भाई मैं हाँ कल बैठी थी मशीन पे हाँ कौन ना भाई डट जा टमाटर दे दिया भाई जाना कर कब होंगे पड़े थे नाक डाल देखो ये टमाटर सिर में इतना खोरा है भाई ज्यादा देखिए बुखार है भाई गंज नहीं कर भाई ये है तोरी ओहो एक काफी तो रहे गई 100 रुपया किलो अदरक कैट दूं ना इसमें क्या स्वाद लग गई है अदरक ना ना मुँह सब सही होगा अदरक नहीं है तो नमक थोड़ा बेटा कड़के झटके इतने टूटे हैं कड़के झटके इतने टूटे कुछ है ना तो भाई एक कमीज सीमिया है और एक काम और बताऊंगा मैं देखो भाई मेरी बाणो यह लेस लाइन है कुर्ता का बहुत ऊंचा था ये इतना इतना कुर्ता था भूंगा लग रहा था जम्मा घना ऊंचा कुर्ता तो भाई मैंने इसका ला लिया लेस तो फिर भाई मेरा है मन सा हो गया मैं तो फर्क पड़े 3-4 रंग लगा हाँ बेटा बना रही है रोटी बना दी मैंने तो मैं धोख लियाऊंगा बिलौनी और दूध पिलाना इतना काम पड़े है ना दूध कद्दू का काम दिन वाला दूध भाई मैं तो क्या करेगा वो सही जाएंगे फिर नमक तो बेड़े दिया नहीं ठंडा हो गया तो बिटोड़ा में जा रही थी मैं गोबर गेड़ा ना एक काली कुत्ती मिलेगी मैंने तो मेरी पीठ है और वो काली कुत्ती में तपाती काली कुत्ती के खंगार मारो जिचा जिचा करना तकड़ा मत में डाटा भगवान महान डट जे समाई कर ले तो इसी दुनिया भाई देख कर दूसरा ना खंगारे खांसा छेछर करा फिर तो लपदी काली कुत्ती मात्र पछवाड़ा तो लीटर लागण वाली है डट जी मैं समाई रही बाट दिखूँ मेरा कदे कदे चढ़ भी गई नहीं सीध में फोटू मिली मात्र में वो कर दिए रह जी तैं कर दे है काली कुत्ती कई कई दिन में टाकला मेरे गला भाई वाह पढ़ने खातर है मैं तो ना ऐसी जुजाएगा तोड़ूंगी बिरन की स्त्रियाँ ये दुनिया अजीब सी है भाई समझ में नहीं आ रही के तो दुनिया चावा है के नहीं मनो रोग मर जो कुछ कौन दरिया महा मुगागरा थी तो आपकी चाल चाल लगा दुनिया भुक्कड़ की हो गो गो करने की मामा को थप्पू कुत्ती तू माँ कुत्ती रही माँ छिपका है You were right.
यू आर राइट। हाँ वो तो बांगा बांगा पाछा करता ना मेरा को नहीं स्त्रियां मां गले छाया छाया भी नहीं आया जी भी करे थे तो मत करे की काई कुत्ती ने मार जिधर आंडे का लागे थी चेक के चापे कर मम्मा दिलाई थी इतना मां मतलब वानी सा पूछा बोला के हो पवित्र गला बोल थी महा इस कुत्ती गला माँ कलाम भी कौन करो जिंदगी भर महा बोली माँ बोलना तो पड़ा है इसका मर्जा जिद भी कौन जाओ माँ दाग पे और बोल महा बोलना तो किसकी दूर महा ऐसी ऐसी घटिया घंटा तो महा मैं दूर रहा करूँ बाहर लेनी थोड़ी सारी का पाछना है मैं तेरे खातर कहूँ ना दोनों जन इकट्ठी चल जाया करो स्कूल में बेटा निशाना कहने लगी थी ये बात है पाछू तो काली कुत्ती को बांध दी आई उत्तरी देगा वहाँ माँ काली की तो करने के जोरा है क्या वहाँ क्या के तेरे छोरिया न रोगा है खसम न रोगा है अच्छी गाँव गली में काली कुत्ती पैदा हो रही भाई मारा है रही है पैदा तो है रही है काली कुत्ती मेरी आत्मा रोए तो कोई भले भरा महा मैं बेवलादी जाती महाजी कई याद रही लोग ये बरतते हैं इसमें लगी तो तोड़ी गई भाई बहन वैसे मिर्च बेटनी रहेगी मेरा भविष्य के लाइए थोड़ा ना आवाज करें दूध ना काट दी मैं का सुता रहा मेरा दूध का पहला ही खोआ काट दो सारा तीन पापा का दूध काट दिया मैंने चुरा रहा मैं डाके ई बाजू का रवा बड़ी डेक्ची थी सुकरामड़ी बड़ी डेक्ची थी ये लालेवाद ये आपकी बड़ा डेक्चा था डेक्ची के लिए आ बेटा छुपन छुपाई ना भाई सॉरी मर्जा डाकण तू सारी मिर्च खिंडवा दी तेरे बोलना मैं सलाह करूँ मेरे को लोग बनाने की भाई ये तो फिर मैंने उसका एक कुत्ती खातर बनाया मैं देखा जरूर की काली कितनी लगाएंगे ये तोरी बन गई ये दिखा दे तो लगाइए देखो तो भाई राम राम जय सिया राम जय बाबा की भाई तो जरूर सपोर्ट करो लाइक सब्सक्राइब जरूर करा करो भाई कमेंट भी करा करो राम राम जय श्री राम जय बाबा की भाई गलती सभी माफ करना।